I'll make my brief comments and then invite you to speak. Is that how you prefer, Arun? No. With you, I follow you and I don't tell you. Okay. So, very quickly, I would say I found this idea attractive, though it may be, but somewhat impractical. Secondly, when you talk about this joint platform, Swamiji, of political and social activism cutting across religious divides, wouldn't you say that many social movements have been attempting it, some successfully, some not so successfully, but most social movements that I know of in India, be it environment, farmers movements, or whatever, had tried precisely this. They may not call themselves spiritual, but creating a joint platform for engaging is so unusual. Next, my question to you, Swamiji, and I hope at some point you will answer them. You say religions of today are all sectarian. And that you wish to see, hasn't it happened time and again, that whoever tried bringing people on a common platform ended up creating one more sect or yet one more group? You describe Arya Samaj, to which you belong, as a movement to bring all good people together on a common platform. You say it's neither a religion nor a sect. But as a student of history, the little that I read, understood, and researched about Arya Samaj, by the way, my research was on Arya Samaj, my post, tells me that it was essentially a movement of reaction against the Christian missionary onslaught on Hinduism and what were then described by missionaries as social evils attached to Hinduism, including idol worship. They thought they were worshipping false gods, so Arya Samaj rose up and said, we cleanse Hinduism of all these social evils and malpractices, and in the process became yet another sect, in counter distinction to Sanatan Dharma, or those who call themselves Sanatani. Also, Swamiji, you say you want creative engagement and a non-exclusionist worldview, and then you tell us that most spiritual or religious gurus tend to make people otherworldly, they discourage engagement, make them confine their lives to narrow limits. But I would say it's been done on a fairly large scale throughout history, this creative engagement led by spiritual gurus. And even today, now that I see some devotees of Sri Sri Ravi Shankar sitting there, I mean, I'm not an art of living follower, but the little that I know, I think Sri Sri is doing exactly that. Non-sectarian, creating large platforms, open to Hindus, Muslims, Sikhs, upper caste, lower caste, Pakistanis, Mongolians, Turks, name it. He has a global outreach and a huge empire of also social work. I can give many other such examples. I would say Murari Bapu in his own way does that. Sai Baba also has built this huge empire of social work, social engagement, where the followers don't just do jap and satsang. They do much of that. So it's not as if this has not been done, not been tried. It's been happening through ages, not just today. And finally, very briefly, I'd like to say that, you talked about power of love being the truly religious outlook and that there should be universal kinship. But a large part of your book, Swamiji, I thought, is telling other faith traditions and religions, you're all wrong. Jo tum kar rahe ho bilkul galat hai. ये तरीका नहीं है, इसको धर्म भी नहीं कहते, इसको स्पिरिचुअलिटी भी नहीं कहते, और जो मैं तुम्हें बताने जा रहा हूँ ये ठीक रास्ता है,
ये छोड़ो अपना ढोंग वोंग, ये छोड़ो अपना रिचुअलिज्म, ये छोड़ो अपने छोटी मोटी बड़ी गलतियां जो आपने बनाई हैं, और जो दुकान आप बोलो आपने आपका, तो जैसे ही आप ये रवैया अपनाते हो कि तुम सारे बेवकूफ हो, तुम सारे बेईमान हो, और या दुकान दुकानदारी बोलो कि हेलो, तो उसको तो गाली लगेगी। तो अगर इस दृष्टि से आप दूसरों को देखेंगे, इस दृष्टि से आप दूसरे फेथ्स पे अटैक करेंगे, या हिंदुओं के बारे में आप ये बोलेंगे अरे ये तो भगवान को भूल ही गए, ये तो मिडल मैन को पूजने लगे, राम कृष्ण शिव ये को भगवान तो भूल ही गए, तो इस दृष्टि से जब आप कहेंगे तो क्या फिर कोई आपके कॉमन प्लेटफॉर्म पे आने को राज़ी होने वाला है? क्योंकि सबसे पहली ज़रूरत होती है जब भी किसी को इकट्ठा जोड़ना है, तो तुम जैसे हो अच्छे हो और हम आपको एम्ब्रेस करने को तैयार हैं, जैसे हो जिस हाल में हो, तुम्हारा फेथ जैसा है उसको अपने ढंग से जियो, सिर्फ किसी को नुकसान मत पहुंचाओ, बस इससे ज़्यादा एक कॉमन पॉइंट अगर बनना। पर यदि आपकी प्रेमाइस शुरू में यही है कि ये तो सब गलत है और अभी हम आपको सही रास्ता बताने वाले हैं, और जिसकी वजह से आप सही स्पिरिचुअल रिश्ता अपना अपना भगवान खुदा गॉड जिससे भी कहते हैं उससे जोड़ने वाले हैं, तो सब भागने वाले हैं स्वामी जी, फिर तो कोई कॉमन प्लेटफॉर्म तो छोड़ो, प्यार से बातचीत भी नहीं करने वाला। विद दीज वर्ड्स आई इनवाइट अरुण शौरी टू मेक हिज प्रेजेंटेशन। ठीक है, मैं तो हाँ उनको देख के ही मैंने तुरंत सोचा कि अच्छा किया मैंने, तो आगे से मैं तो हिंदी में बोलूंगी, अरुण जी पे छोड़ देते हैं और आपके ऊपर जी। स्वामी जी हम सभी के और मेरे तो मित्र रहे हैं प्रोफेसर साहब भी, अब कुछ 30 साल तो हो गए हैं इसके लिए, और मधु ने कहा कि कई इश्यूज पर हम डिफर करते हैं, ऐसे दोस्त रहे हैं कि मुझे कभी भी बात करने की कोई नेसेसिटी नहीं आई कि हम शायद फिर से बोलते होंगे, मगर मित्र हैं, उनकी एक कमिटमेंट है और वो अर्नेस्टली इन चीज़ों पर काम करते हैं, तो उस इसलिए शायद डिफरेंसेस हों बट इट इज़ इमेटीरियल। और दूसरी विशेषता ये रही है कि कई 2-3 बार ऐसे हुआ है कि जब मैं बहुत ही बड़े संकट में था, पता नहीं स्वामी जी कैसे प्रकट हो गए, मुझे याद है कि चंडीगढ़ में मेरे एक अंकल थे, मामा थे, एयरफोर्स में बहुत मशहूर फाइटर थे, स्ट्रेटेजिक प्लानर थे, और उनकी मृत्यु हुई और बहुत पेनफुल डेथ थी, और मैं उनका शव गया था क्रीमेशन ग्राउंड में लेने के लिए, और वहाँ के जो इंचार्ज थे वो कहने के नहीं अब नहीं हो सकता, अब वो सूर्य अस्त हो गए, और वी डिड नॉट नो व्हाट टू डू, और स्वामी जी पता ही नहीं कैसे वहाँ एकदम पहुँच गए, और एकदम इनके आने से सब कुछ हो गया। तो ऐसे 2-3 ऐसे अवसर हुए हैं कि ही हैज़ रियली डिलीवर्ड मी आउट ऑफ ग्रेट डिफिकल्टी। That is why any differences we may have on issues, which we naturally will have, but which are complete, have been completely immaterial. Second point, मुझे ये लगता है कि ये जो पुस्तक है कार्तिका उनके सहयोगियों ने हार्पर कॉलिन से छापी है, it is a summation of his, उनकी दार्शनिक दृष्टि जो है उसकी summation है, और क्योंकि स्वामी जी की एक विशेषता रही है कि इनका काम और इनकी जीवन शैली इनके इनके विचारधारा से अलग नहीं रही, इसलिए ये इनकी लाइफ की और इनके कैंपेन्स की इशू जो इन्होंने इश्यूज उठाए हैं उनकी भी एक समेशन है। उससे पहली चीज़ तो ये पता लगती है, जैसे मधु हिंट भी कर रही थी, कि इतनी वाइड इश्यूज पर, इतने वाइड रेंज ऑफ इश्यूज पर इन्होंने एक इंगेजमेंट की है। आप देखें
रिलीजन्स में पाखंड के बारे में आप सब तो जानते ही हैं कि कुंभ मेले में किसी सिर्फ स्वामी जी जैसे व्यक्ति की ही और दयानंद जी के ट्रू फॉलोअर के में ही इतना साहस होगा कि भी वो वहाँ जाकर एक अड्डा लगाए कि भी सुपरस्टिशंस के बारे में पाखंड के बारे में अजी हाँ बिल्कुल तो वो वहाँ शुरू करें वहाँ उससे लेकर बॉन्डेड लेबर से लेकर अब किताब में आप देखिएगा इनके थॉट्स हैं ऑन एन अल्टरनेटिव मेथड ऑफ डेवलपमेंट अल्टरनेटिव डायरेक्शन ऑफ डेवलपमेंट WTO पर हैं और नक्सलिज्म पर हैं विमेंस राइट्स पर हैं इंटरफेथ डायलॉग पर हैं रिलीजियोसिटी से स्पिरिचुअलिटी की तरफ जाना है उस पर हैं तो एक बड़ी वाइड कैनवस पर जो इनके थॉट्स रहे हैं वो उन्होंने कई बार एक्सप्रेस किए हैं वो इसमें समट हैं और दूसरा खेल हमें ग्लिम्स मिलती है ओकेजनल ग्लिम्स मिलती है कि इन कैंपेन्स के द्वारा इन्होंने क्या क्या रिजल्ट्स पाए हैं या समाज के लिए कराए हैं हम सब जानते हैं इनका काम बॉन्डेड लेबर पर कितना रहा है उस पर सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट्स इनके कारण हुई हैं मगर शायद ताज्जुब होगा हम सबको और कईयों को ये देख कर के जो फिगर इसमें दी गई है कि 1,76,000 बॉन्डेड लेबरर्स वर फ्रीड बिकॉज ऑफ द वर्क ऑफ हिज वर्क हिज एसोसिएट्स वर्क एंड द वर्क ऑफ हिज ऑर्गेनाइजेशंस तो इन सब इस सब रेंज ऑफ इश्यूज पर बहुत कोजेंट थॉट्स हैं जो कि स्वामी जी ने इसमें कहे हैं और ये एक इनके और एडिटर्स की एक बहुत बहुत अचीवमेंट है कि भी बहुत ही कोजेंटली एक्सप्रेस्ड हैं इस किताब में ये सब थॉट्स और उसमें ग्लिम्स ये भी मिलती है कि भी स्वामी जी की अपनी ट्रांजिशन नक्सलिज्म का अट्रैक्शन था फिर वैदिक सोशलिज्म की तरफ कैसे गए फिर हरियाणा में एजुकेशन मिनिस्टर कैसे बने ये सब चीज़ें भी इसमें ग्लिम्स मिलती हैं सर मैं मधु के दो तीन प्रश्नों पर इसमें दो तीन चीज़ें रखता हूँ आपके आगे एक तो ये है कि हमारे यहाँ आपने कहा कि भी ऐसे अटेम्प्ट्स बहुत होते रहे हैं तो फिर इस बार क्यों सक्सीड करेंगे तो देयर इज़ नो रीज़न कि अगर होते रहे हैं सक्सीड नहीं किए इसलिए फिर से ना किए जाएं ये तो कोई तर्क नहीं है मगर कि हमारे यहाँ ये तीनों पद्धति रही हैं एक कि एक बिल्कुल ही आदमी विथड्रॉ कर जाए और एक इनर डायरेक्टेड सर्च में लगे दूसरा कि भी गोल वही है इनर डेवलपमेंट का मगर किसी की सेवा या किसी वर्क की किसी ग्रुप की सेवा करने पर तीसरा ये रहा है कि गोल अभी भी वही है इनर रियलाइजेशन का मगर कि समाज की चीज़ों को लेना पॉलिटिकल चीज़ों को प्रॉब्लम्स जो उस समय हों उनमें शरीक होना और उसको एक साधन बनाना अपनी इनर डेवलपमेंट के लिए तीनों रही हैं आप पहली स्ट्रीम को देखिएगा तो जैसे श्री रमन महर्षि वो बिल्कुल एक अरुणाचल पहाड़ पर बस जाते हैं और सारी उम्र 50-60 साल उसके बाद वो उसके नीचे उतरते ही नहीं दूसरा आप देखें कि भी किसी ग्रुप को सेवा करना मदर टेरेसा है या बाबा आमते हैं लेपर्स के लिए वो भी और उनका भी एम वही है सेवा के साधन से इनर डायरेक्टेड सर्च को करना ये तो कोई नहीं कहेगा कि क्योंकि सेवा से वो इनर डायरेक्टेड सर्च जो हम सब छोटे छोटे लोग करते हैं तो हम किसी बड़े इनर रियलाइजेशन तक नहीं पहुंचते इसलिए सेवा को साधन नहीं बनाना चाहिए और तीसरा ये एक्सट्रीम रही है जो कि स्वामी दयानंद स्वामी विवेकानंद गांधी जी की कि भी सामाजिक समस्याओं में राजनीतिक समस्याओं में उलझना जैसे गांधी जी का व्यू वर्ड था I want to wrestle with myself,
दैट इज व्हाई आई एम इन पॉलिटिक्स, क्योंकि वो उसमें जो आप कैंपेन्स लीड करते हैं या काम करते हैं तो उससे जो जो मुश्किलें आती हैं या जो सक्सेस होता है या जो फेलियर होता है वो एक ओकेजन बनता है अपने आप को स्टडी करने का, तो इसलिए वो भी एक साधन बनता है। और इन तीनों में से आप देखिएगा, और मेरे ख्याल स्वामी जी की लाइफ इसको पर्सोनिफाई करती है। आई एम नॉट पुटिंग स्वामी जी ऑन ए वेरी बिग पेडेस्टल और समथिंग, वो नहीं, हमारे जैसे हैं, मगर उनकी एक लाइफ कि इन तीनों स्ट्रीम्स में कोई ये नहीं है कि वन इज एक्सक्लूसिव ऑफ द अदर। रमन महर्षि का एक बहुत अच्छा सेंटेंस है कि उनसे आप जानते हैं कि गांधी जी जब भी कोई बहुत डिफ़िकल्टी में होता था, जैसे एक बार डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का एक पर्सनल क्राइसिस था, तो वो क्या करते थे, उनको हमेशा रमन महर्षि के पास भेजते थे, मगर खुद कभी उनको मिलने नहीं गए। तो रमन महर्षि से किसी कोई पूछता है कि भाई देखिए गांधी कितना काम कर रहे हैं देश के लिए, एक आंदोलन चला रहे हैं, समाज की सेवा कर रहे हैं, हरिजनों को उठाने की कोशिश कर रहे हैं, आप क्यों नहीं ये सब करते। तो रमन महर्षि के आंसर था कि बट हु डू यू थिंक इज डूइंग इट, इट इज अ वेरी प्रेग्नेंट क्वेश्चन, मे बी ही मेंट दैट देयर इज अ कॉमन स्पिरिट डूइंग इट, मे बी दे मेंट दैट दे आर इन कम्युनिकेशन विद ईच अदर विदाउट बीइंग इन टच विद ईच अदर एटसेट्रा, बट इट वॉज अ वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। सिमिलरली आप श्री रामकृष्ण परमहंस को देखें, वो भी इन अ सेंस समाज की सेवा नहीं कर रहे, मगर उनके होने से समाज की कितनी सेवा होती है वो स्वामी विवेकानंद को डिस्कवर करते हैं। आप मैक्स मुलर के चिट्ठियां पढ़ें तो उनका कितनी एक होप थी कि केशव चंद्र सेन और ब्रह्म समाज के द्वारा वो सारे बंगाल को कैसे कन्वर्ट कर लेंगे, और कर रहे हैं, उनकी अपनी लेटर्स हैं वो 4 वॉल्यूम्स में, और केशव चंद्र सेन सबकी हजामत कर रहे हैं, मगर वो श्री रामकृष्ण के अनुयायी बन जाते हैं, वो चीज़ ही ख़त्म हो जाती है। तो कितना इन सब तीन स्ट्रीम्स में कितना इंटर रिलेशनशिप है, अगर हम यही देखेंगे कि भाई ये क्या नाम है अपने श्री श्री रविशंकर वगैरह ये क्या काम कर रहे हैं, इसका क्या रिलेशनशिप है, और हैज़ दिस नॉट बीन अटेम्प्टेड अर्लियर, प्रोबेबली वी these are much smaller people, but we miss the interconnections between these three streams. And I feel that Swamiji has continued this third stream in an exemplary way, in taking up social issues, in taking up, in purging our religions, all religions of Pakhand, which is so evident in a way. And that these I am sure that in his own case also, these would have been they become instruments for inner growth, or they should have become. Because actually that is also the way in which a person seeking, participating in all this, in social movements becomes invulnerable. Kyunki agar uska lakshya hai ek campaign ko successful banana, to ek mind mein se agar bonded labor ko hum free kar paaye ya na kar paaye, दोनों स्थिति में वो एक हेल्पफुल होता है इनर ग्रोथ के लिए, क्योंकि यू कैन सी हाउ योर ईगो रिस्पॉन्ड्स टू द सक्सेस और टू द फेलियर, आर यू टू इलेटेड, आर यू टू डिप्रेस्ड, डू यू थिंक इट हैज हैपन बिकॉज ऑफ यू, सो ऑल दिस बिकम्स एन इंस्ट्रूमेंट फॉर दैट। दिस इज फॉर हिम टू रिमेंबर, बट फॉर अस टू रिमेंबर इज समथिंग दैट मधु सेड। मधु ने भी पूछा कि अगर आप ऐसे स्पष्ट शब्दों में दूसरों के बारे में बोलेंगे, कड़वे शब्दों में बोलेंगे, अमृत की जगह जहर से दूसरे को रिफॉर्म करेंगे, तो वो कैसे एक कॉमन प्लेटफॉर्म पर आएगा। मगर सिचुएशन फैक्ट ऑफ लाइफ ये है कि ऑल रिफॉर्म ऑफेंड्स। स्वामी जी के कारण, इनको नहीं पता, स्वामी जी के कारण मुझे एक बार बहुत झाड़ पड़ी, मैं आपको बता दूँ कैसे।
सर वो रूप कंवर का केस था, आपने फिर जयपुर से मार्च की, वो सती का केस था, इसमें रेफरेंस भी है। तो इन्होंने उस समय स्टेटमेंट जयपुर में इनका भाषण हुआ कि भाई ये कोई सती वती नहीं है, ये उसके लिए शायद गोल्ड के लिए या लैंड के लिए कि उसकी उसको अपनाने के लिए ये उस बेचारी को अफीम या कुछ देकर जला दिया गया। तो उस पर कई लोगों ने उस समय भी ऑफेंस लेते थे, आजकल तो पता नहीं और भी क्या कुछ ना भी कहें तो ऑफेंस ले लेते हैं। तो मैंने एक एडिटोरियल लिखा था कि स्वामी दयानंद वर्क, कि जो स्वामी जी ने ये किया है ये बिल्कुल स्वामी दयानंद का काम है, और ये मार्च करना, ऐसा इशू लेना, ऐसे स्पष्ट शब्दों में बोलना। तो अगले दिन रामनाथ जी, मैं उस पर इंडियन एक्सप्रेस में था, तो रामनाथ जी के बाद मैं सुबह जब पहुंचता था तो बैठा था, उन जब मैं गया तो उन्होंने मुझे एक चिट्ठी दी, 12 पेज की चिट्ठी थी, इतने सूक्ष्म अक्षरों में लिखी हुई। ये उनके बहुत घनिष्ठ मित्र थे, जय हरि दालमिया या क्या विष्णु दालमिया वगैरह के फादर। 12 पेज कि हम आपके पेपर ने इतना घाव किया मेरे दिल ने, क्योंकि देखिए हमारी इतनी आस्था रही है सती में, मैं तो चाहता हूँ कि हम दोनों मिलकर, मतलब कि वो और मैं नहीं मगर रामनाथ जी और वो जाकर वहाँ पूजा करें ये बारे। तो उन्होंने कहा कि तुमको सोचना चाहिए दूसरों के बारे में, कि दूसरों पर कि कईयों की इन चीज़ों में बिलीफ है, मगर ऑल रिफॉर्म ऑफेंड्स। अगर आप इस्लामिक लॉ पर लिखेंगे, आज जो पाखंडी गुरु बनते हैं उनके बारे, उनका एक्सपोजर जो हो रहा है उसके बारे में करेंगे, या चर्च की ये जो पीडोफिल जो सारी चीज़ें ट्रूथ्स बाहर आए हैं उसके बारे में करेंगे, तो ऑल रिफॉर्म ऑफेंड्स। सो इफ़ यू गो ऑन टॉकिंग पोलाइटली देन प्रोबेबली यू विल नॉट ब्रिंग द ट्रूथ होम। सो मैनी देर शुड ऑलवेज बी पर्सन्स इन सोसाइटी। ये एक स्वामी जी ने एक मेरे फादर के बारे में कहा था और मैं वो कभी वाक्य नहीं भूला। उन्होंने कहा था कि क्योंकि समाज में हमेशा ऐसे व्यक्ति होने चाहिए जो उनके मन में है वो कहें। सो आई हैव अ स्मॉल डिफरेंस। सेकंड पॉइंट दैट वाज देयर वाज दैट इवन इन द केस ऑफ रिफॉर्म ऑफ रिलीजन, मथु सेड वेदर रिलीजन्स विल गेट रिफॉर्म्ड by such interfaith dialogue and so on. Actually speaking, religions 50 years from now will be very different from what they are today. Because in many ways, religions and God, religions have been the science of the gaps, and God has been the God of the gaps. Jo hume nahi pata, uske baare mein religion koi explanation supposedly batlata hai. जो हम नहीं समझ पाते वो हम गॉड को एस्क्राइब करते हैं। अगर जाए पैसे हम लाइटनिंग को नहीं समझते थे, बारिश या ड्राउट को नहीं समझते थे, तो हम कहते हैं ये भगवान ने किया है। अब जैसे उन चीज़ों के बारे में हम समझ जाते हैं तो गॉड रिसीड्स टू समथिंग एल्स वी डोंट अंडरस्टैंड। बट विद द एडवांस ऑफ नॉलेज, विद द एडवांस ऑफ न्यूरोसाइंस एंड इवन द अप्रोक्सीमेट अंडरस्टैंडिंग ऑफ मेडिटेशन प्रोसेसेस इन द ब्रेन, maybe 50 years from now we would also understand the mystic experience and its neural correlates. So religions jo religion aise rahenge jo ki aaj hain, ya wo ek hi kitab ke faqir rahenge, lakeer ke faqir rahenge ek kitab ke, wo religion survive nahi karenge. Therefore the quest for a new formulation of religious truth is this is just the right time, as all other times, but this is just the right time for it, both because of the advance of science and because of the exposure of organized religions, whether it is for violence or for corruption or in organized religions. So this is a wonderful time for this, and this will cause offense, and that is therefore the duty of brave men to take it up. The third point would be just one small thing and I'll end with this. Madhu ne ye kaha ki kya
एक्टिविस्ट को एक कॉमन प्लेटफॉर्म पर लाना इम्प्रैक्टिकल नहीं है, ये एस्पिरेशन क्या इम्प्रैक्टिकल नहीं है, ये एक बहुत ही फ्रॉम कमिंग फ्रॉम एन एक्टिविस्ट दिस इज़ ए वेरी इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन, क्योंकि वो 30 हमेशा होते ही हैं जैसे मधु ने कहा। उसके मेरे ख्याल 2-3 कारण हैं और हम सबको उसके बारे में ख्याल रखना चाहिए। एक तो ये है कि जब ये एक नेसेसरी एलिमेंट, एक दूसरी साइड है कमिटमेंट की, मैं एक इशू पर कमिटेड हूँ, विमेंस राइट्स पर इशू है, कोई फॉरेस्ट्री पर कमिटेड है, तो जब दूसरे के काम के बारे में मुझे पता लगता है तो मैं हमेशा कहता हूँ कि नहीं हाँ वो बहुत अच्छा काम कर रहा है, मगर यार रियल इशू पर नहीं काम कर रहा, क्योंकि रियल इशू है विमेंस राइट्स, रियल इशू है रिलीजन को चेंज करना, या रियल इशू है फॉरेस्ट्री, या रियल इशू है बांग्लादेशी इन्फिल्ट्रेशन। सो दैट वी हैव टू ओवरकम दैट स्पिरिट दैट ऑल इशूज आर इम्पॉर्टेंट एंड मे बी देर इज अ डीपर रिफॉर्म ऑफ डीपर रीजन ऑन अकाउंट ऑफ विच ईच ऑफ दीज इशूज इज इरप्टिंग, सो दैट्स वेयर वी शुड ट्राई टू स्ट्राइव। Second thing, reason this happens, I feel, is that in India there is many activists become habitual activists. Compulsive. And our obsession becomes publicity. Or newspaper mein, unfortunately, there is only one front page. So if Madhu is on the front page, I am not on the front page. Therefore, jealousy arises. Therefore, many activists are issue hunting. कौन सी issue ली जाए? That is an alarm bell which should go up in our minds. Am I issue hunting? That will induce some self-discipline. Third reason I think is that because we work on अभी मैं कह रहा हूँ but because these good people work on this, very often we become, we are not watching our ego as much in one of the Upanishads there is a simile कि एक the dog who to avoid the noonday sun, कि एक बेचारा छोटा सा कुत्ता है, वो इतनी गर्मी है रेगिस्तान में कि भाई उसको उससे बचने के लिए वो बैलगाड़ी के नीचे चलता है, मगर थोड़ी देर के बाद वो उसको ये लगने लगता है कि भाई मेरे कारण ही बैलगाड़ी चल रही है। तो हम कई वैसे हो जाते हैं कि हमारे कारण ही एक क्रांति आ रही है, वो दैट ऑल्सो इज समथिंग टू बी वॉच फॉर द ईगो। एंड द फाइनल क्वेश्चन आई फील इज दैट वी हैव टू बी मॉडेस्ट। There's a wonderful letter of Gandhi ji कि एक 17 साल का व्यक्ति उनको लिखता है कि आप मेरे गुरु रहे हो, आप मेरे इष्ट देवता हो, ये मैं समाज की सेवा करना चाहता हूँ, मैं राष्ट्र को अपना जीवन अर्पण करना चाहता हूँ, आप मुझे गाइड कीजिए। तो गांधी जी का पोस्ट कार्ड पर जवाब है कि भाई गाइड मैं कौन हूँ, गाइड करने के लिए भगवान है हम सबको, और ये बहुत अच्छा है कि भाई तुम, मगर एक मैं मेरा थोड़ा सा एक्सपीरियंस है इस लाइन में, तो इसलिए मैं आपको एक छोटी सी एडवाइस देता हूँ। वो ये है कि दैट लेटर, क्योंकि मैंने अंग्रेज़ी में पढ़ा है, मैं उसको अंग्रेज़ी में ही कोट करता हूँ। वो कहते हैं कि सी आई हैव सीन मैनी पीपल सेक्रीफाइस देयर वेल्थ फॉर द ग्रेट कॉज, I have seen many people sacrifice their families for the great cause, their careers for the great cause, their lives for the great cause, and then have sunk in depression. I have seen them sink in depression for want of response. कि भी मेरे इतने काम से कोई इफेक्ट नहीं हुआ, देखो जी मैं तो इतना सेल्फलेस काम कर रहा हूँ, मगर समाज अपने इंटरेस्ट में भी रिस्पॉन्ड नहीं कर रही, काम नहीं कर रही। तो वो कहते हैं कि देयरफॉर यू मस्ट ऑलवेज अंडरस्टैंड दैट टू सर्व इज टू मेक सेक्रेट।
That means to serve, that first thing is to erase one's ego, to make service the instrument for erasing one's ego, and secondly, to always be modest in our expectations. तो हमेशा मैं सोचता हूँ कि जिसने गीता लिखी वो हिंदुस्तान को अच्छी तरह जानता था कि भाई निष्काम कर्म ही करो, और ख़ासकर निष्काम कर्म करती जगह करने के बजाय कहीं निष्काम ईर्ष्या ना हो जाए. थैंक यू वेरी मच. थैंक यू अरुण फॉर पुटिंग स्वामी जीज लाइफ इन परस्पेक्टिव. यू ऑब्वियसली द एडवांटेज ऑफ आप, क्योंकि उनको बहुत करीबी से जाने हैं और एक मित्र के रूप में भी जाने हैं, तो जाहिर है कि आप की जो आई फॉरगॉट टू गिव टू पे माय ट्रिब्यूट टू स्वामी जी. द ग्रेटेस्ट ट्रिब्यूट दैट आई कैन पे टू स्वामी जी इज दैट ही हैज कंटिन्यूड स्वामी दयानंद वर्क. दैट इज वंडरफुल. जी बिल्कुल, आपने सही कहा कि उन्होंने उसी तर्ज पर, उसी तरन्नुम पर स्वामी जी काम करते आए हैं. पर अरुण, एक छोटी सी बात शायद आप थोड़ा सा मिसअंडरस्टैंड किए. मैंने ये नहीं कहा कि अगर अब तक सक्सीड नहीं हुए कोई कॉमन प्लेटफॉर्म पे आने के लिए तो क्या उसको ट्राई ही नहीं करना चाहिए, ऐसा मेरा आशय नहीं था. मेरा कहने का सिर्फ मकसद ये था कि स्वामी जी की खुद की किताब में स्वामी जी कहते हैं कि आर्ट ऑफ कोपिंग विद डिफरेंसेस कंस्ट्रक्टिवली इज द वे, इज द वेरी पर्पस ऑफ ह्यूमन स्पिरिचुअल फॉर्मेशन. यानी डिफरेंसेस को सेलिब्रेट करना, हमारे में जो विभिन्नताएं हैं उन